अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाने वाले हैं चिकन टेंडर्स, जिसके लिए हमें चाहिए चिली फ्लेक्स, नमक, चाट मसाला, मैदा और चिकन क्यूब्स और पानी। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग बेसन में ऐड करेंगे पानी और सारे मसाले इकट्ठे करके और लिक्विड तैयार कर लेंगे, जिसमें हम चिकन को मैरिनेट करेंगे, सोक करेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा थिन नहीं होनी चाहिए और ना थिक, इसको मीडियम रखना है। और इसके अंदर हम एक अंडा डाल देंगे ताकि ये अच्छी तरह चिकन के साथ हमारे लगा रहे। इसको मिक्स कर लिया। अब मैरिनेशन में हम लोग चिकन क्यूब्स ऐड कर लेंगे और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे ताकि चिकन पे अच्छी तरह से सारा हमारा बैटर लग जाए। अब चिकन फ्राई करने के लिए हम पहले चिकन क्यूब्स को लेकर मैदे में अच्छी तरह से कोट करेंगे और फिर उसको गरम ऑयल में डाल देंगे। आपने ध्यान रखना है कि आपने पहले ही गरम ऑयल करना है और फिर उसको हल्की आंच पे फ्राई करना है। ये मैंने इनको लो आंच पे अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है और ये देखें आप, बहुत अच्छे से ये हमारे पास टेंडर पॉप्स तैयार हो चुके हैं और ये बहुत मज़े के हैं। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया।